हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शौकत और आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ होम्योपैथिक मेडिसिन सेनेगा के बारे में। सेनेगा का कॉमन नेम है स्नेक वाट। ये ज़्यादातर कैथरल सिम्टम, सर्दी, खांसी और आँखों की प्रॉब्लम में ज़्यादातर दिए जाते हैं। आई प्रॉब्लम में इसमें ज़्यादा सबसे पहले जो है हाइपरोफोबिया, लाइट लगने से तकलीफ होता है, ज़्यादा ब्राइट लाइट बर्दाश्त नहीं कर पाते और इसमें ऐसा सेंसेशन होता है कि टू लार्ज फीलिंग ऑफ ऑर्बिट, जैसा आंखों का ऑर्बिट बहुत बड़ा हो गया, यानी आंखों के अंदर में सूजन के कारण ऐसा लगता है कि उसका आंख इतना बड़ा हो गया, आई बॉल से बाहर निकल जाएगा, फट के बाहर निकल जाएगा, ऐसा महसूस होता है। ये लैक्रिमेशन, आंख से पानी निकलना, फ्लिकरिंग यानी आंख में धुंधला जैसा कोई देखना, ऑब्जेक्ट लुक शेडेड, ब्लायोपिया भी इसको कहा जाता है, कोई भी चीज़ को एक तो धुंधला देखना, ये सब में सेनेगा दिया जाते हैं। सेनेगा इज वन ऑफ द बेस्ट मेडिसिन फॉर ब्लेफराइटिस, आँखों का सूजन होना, आँखों का पत्ता का सूजन होना, ये सब में दिया जाता है। नेक्स्ट उसमें जो उसका काम है, ओपेसिटी इन विट्रियस ह्यूमर, आँखों का अंदर जो विट्रियस ह्यूमर यानी पानी जैसा चीज़ रखता है, तलनजुमा चीज़ जो आँखों को गीला रखते हैं, उसमें अगर कोई उसका लिक्विफिकेशन हो जाए, उसका जो जेली भाव है, जेली लाइक चीज़ है, वो अगर सूख जाए, इसमें ये इसको ठीक करने में काम आते हैं। और फिर आँख में अगर कोई लेज़र सर्जरी हो या ऑपरेशन हो, उसमें अगर कोई आँखों का फ्रैगमेंट रह जाए तो उसको एब्जॉर्ब होने में मदद करते हैं। और आते हैं उसका रेस्पिरेटरी सिस्टम में, इसमें कैथारा यानी सर्दी कारण में लैरिंक्स में लैरिंजाइटिस होता है, खांसी होता है, सांस की तकलीफ होता है, गला आवाज़ बैठ जाते हैं, बास्टिंग पेन यानी खांसी के टाइम में जैसा कोई फट रहा है ऐसा दर्द होता है, और खांसते खांसते कभी कभी ऐसा हो जाते है कि स्नीजिंग यानी छींकना भी आ जाते हैं। खांसी खत्म होते होते स्नीजिंग शुरू हो जाते हैं। और कभी कभी देखा है रैटलिंग होता है, रैटलिंग ऑफ चेस्ट यानी सर्दी छाती में बैठने का बाद साई साई आवाज़ आना, उसको रैटलिंग कहते हैं। और सेनेगा के जो काफ होता है यह बहुत टफ होता है, वो आसानी से निकलता नहीं है। ये सेनेगा का एक टफ स्टिकी होता है। कैलिबाइक्रोम जो मेडिसिन है वो भी ऐसा होता है। और छाती में पानी जम जाना, हाइड्रोथोरक्स, इसमें भी काम आते हैं। और इसका जो ज़्यादा होता है मेडिसिन लक्षण बढ़ जाता है, एग्रावेशन होता है ओपन एयर में और रेस्ट का टाइम। और अगर एमुलेट होता है, वो अच्छे रहते हैं अपना गर्दन को पीछे झुकाने से, और अगर उसमें स्वेट यानी पसीना निकाले तो इसका लक्षण कम हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके बारे में और कुछ जानना चाहते हैं, कुछ सवाल है तो मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं कोशिश करूँगा आप लोग का सवाल का जवाब देने का। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।